घर में आप और आपकी वाइफ और 2 बच्चे हैं और चाहते हो एक एसी, टीवी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन लेना और समझ नहीं आ रहा कौन सी ब्रांड का सबसे ज्यादा बेनिफिट प्रोडक्ट आपको मिले, आपको हम देने वाले हैं एसी के अंदर 1.5 टन हिताची, मित्सुबिशी, डाइकिन, तीनों ब्रांड्स का ब्रांड वारंटी वाले एसीज। अब बात करते हैं फ्रिज की कि 4 दिनों के लिए सेटिस्फैक्ट्री जो साइज होता है वो 300 लीटर से 350 लीटर्स तक के होते हैं, जो आपको हमारे यहाँ पे बहुत ज़्यादा डिस्काउंट्स के अंदर मिलते हैं और डील्स के अंदर मिलते हैं। फ्रिज में आप डबल डोर फ्रिज 300 टू 350 और 400 तक के आप लास्ट ऑप्शन अपडेट कर सकते हैं। अब बात करते हैं वॉशिंग मशीन्स की। वॉशिंग मशीन्स के अंदर सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन रहता है कि फ्रंट लोड लिए जाए टॉप लोड, दोनों मशीन्स अपने आप में बेस्ट फीचर्स के साथ होती है, बट फ्रंट लोड का बेनिफिट ये होता है इसकी वॉशिंग और ज़्यादा अच्छी रहती है और ज़्यादा बेटर रहती है और 4 जनों के लिए 7 to 8 kg की फ्रंट लोड इनफ रहती है। और बात करें अगर टॉप लोड की, टॉप लोड में भी आप 7 to 8 kg की टॉप लोड मशीन ले सकते हैं, जो हमारे यहाँ पे स्टार्टिंग है सिर्फ 15,000 रुपीज़ से 8 kg की। और फ्रंट लोड की बात करें मात्र मिलने वाली 20 से 21,000 रुपये। अब आपको दिखाते हैं हम डिश, किसी भी 4 जनों की फैमिली के लिए 12 से 13 प्लेट का डिश वॉशर, IFB, बॉश, माइडिया, IFB, सारी ब्रांड हमारे पास हैं। मात्र स्टार्टिंग देंगे सिर्फ और सिर्फ 7,900 रुपये से 8 प्लेट्स का डिश वॉशर हमारे पास। सब आपको मिलने वाला ब्रांड वारंटी के साथ सील पैक स्टॉक। तो चल हमारे पेज को फॉलो करें और डील्स को ग्रैब करें।